दिन पहले एक भाई ने कमेंट किया कि आपने जो एसी कूलर बनाया है उसमें जो कंप्रेसर है, कंप्रेसर से बाइक में हवा डाल के दिखाओ। तो भाई मैं बोलना चाहूंगा कि भाई पहली बात तो ये है, इस कंप्रेसर को मैं पहली बार यूज कर रहा हूँ। चलिए एक बार ट्राई करके देखते हैं क्या हम इस कंप्रेसर से बाइक में हवा डाल सकते हैं या फिर नहीं। चलिए देखते हैं इस वीडियो में। तो सबसे पहले कंप्रेसर में एक पाइप को फिट करेंगे, फिर कुछ इस तरीके से हैंडपंप के नोजल को पाइप में फिट करेंगे। कंप्रेसर को चलाने के लिए 12 वोल्ट बैटरी यूज करेंगे और इस मोटरसाइकिल के आगे वाले टायर में हवा डाल के देखेंगे। तो मैंने इस तरीके से टायर का हवा छोड़ दिया है। तो चलिए कंप्रेसर को फिट करते हैं टायर के साथ और कुछ इस तरीके से हवा डाल के देखते हैं। तो भाई मैं तो बहुत ही ज्यादा एक्साइटेड हूँ, भाई क्या होगा पता नहीं। तो भाई मेरा कंप्रेसर भी खराब हो सकता है, प्लीज आप लोग लाइक जरूर से कर देना। तो भाई छोटे से कंप्रेसर से हम लोग टायर में हवा डाल सकते हैं, क्योंकि भाई इस कंप्रेसर को मैं अगर और थोड़ी देर और रखूं तो भाई मेरा टायर फट सकता है।